दोस्तों यहाँ पे आपके लिए लेकर ड्रिंकिंग वाटर फाउंटेन, यहाँ पे आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से पानी का जो फ्लो आ रहा है। और यहाँ से डायरेक्ट आपको ठंडा पानी पीना है तो यहाँ से डायरेक्ट आप ठंडा पानी पी सकते हो। और यहाँ से अगर आपको बॉटल कुछ भरना है तो यहाँ से आप बॉटल भर सकते हो, छोटी या बड़ी बॉटल हो जो भी हो। और ये है टोटल मशीन होगा, स्टैंडर्ड स्टील का मशीन है। और यहाँ से आप फिनिश देख सकते हो कितना बढ़िया फिनिशिंग वाला एसएस का मशीन होगा। और ये जो मशीन है उसके अंदर से 15 लीटर की स्टोरेज टैंक मिलने वाली है। और टेकमसा का कंप्रेसर मिलेगा, 1 साल की टेकमसा का कंप्रेसर के ऊपर वारंटी भी मिलेगी। ऐसा ठंडा पानी वाला मशीन आप लेना चाहते हो आपकी दुकान के अंदर या आपके ऑफिस के अंदर या वर्कशॉप के अंदर या फिर घर के अंदर, तो नीचे वाले नंबर के ऊपर कांटेक्ट करके आज ही ऐसा मशीन आप बाय या बुक करवा सकते हो।